बनाते समय अगर ये 5 गलतियां हो गई तो नुकसान पक्का है। गलती 1, मिट्टी की जांच नहीं करवाई। प्रोफेशनल्स मिट्टी की जांच करवाकर मजबूत और सुरक्षित नींव का डिजाइन करते हैं। गलती 2, सबसे सस्ता ठेकेदार चुन लिया। अनुभवी प्रोफेशनल्स काम की गुणवत्ता, समय और जिम्मेदारी संभालते हैं। गलती 3, बिना सही बजट प्लान किए काम शुरू कर दिया। प्रोफेशनल्स पूरा बजट पहले तय करते हैं और अतिरिक्त खर्च के लिए सुरक्षित राशि रखते हैं। गलती 4, वाटरप्रूफिंग और ड्रेनेज को नजरअंदाज कर दिया। विशेष या सही ढलान, बेहतर परतें और लंबे समय की सुरक्षा सुनिश्चित करते हैं। गलती 5, काम के बीच बीच में डिजाइन बदलते रहे। प्रोफेशनल्स काम शुरू होने से पहले सारे ड्राइंग और डिजाइन फाइनल करते हैं। घर बनाना है सुरक्षित, प्लान्ड और बिना टेंशन के, तो आज ही संपर्क करें ES डिजाइन्स एंड कंस्ट्रक्शन।